बहुत से व्यक्ति कहते हैं कि हम धर्म के रास्ते पर चलते हैं, अच्छे कर्म करते हैं और नियमित रूप से सच्चे मन से ईश्वर का स्मरण भी करते हैं, फिर भी हमारे भाग्य में अधिक दुख और कष्ट क्यों हैं? जो लोग गलत कार्य करते हैं, जिनके अच्छे कर्म नहीं हैं, वह हमसे अधिक सुखी हैं, ऐसा क्यों? तो इसमें ईश्वर का कोई दोष नहीं होता। आप इस जन्म में अच्छे कर्म कर रहे हैं, लेकिन आपको जो दुख और कष्ट प्राप्त हो रहे हैं, यह आपके पुनर्जन्म के पापों का दंड है। इसमें ईश्वर का कोई दोष नहीं है। यदि आप इस जन्म में अच्छे कर्म कर रहे हैं, अच्छे कार्य कर रहे हैं, तो इसी के द्वारा आपके भाग्य में जो दुख और कष्ट लिखे हैं, वह धीरे धीरे करके कम होते चले जा रहे हैं। यदि आप इस जन्म में भी गलत कार्य करते, आपके कर्म अच्छे नहीं होते, ईश्वर का स्मरण नहीं करते, तो आपके भाग्य में जो दुख और कष्ट लिखे हैं वह इतने अधिक होते कि उनको भोगना काफी कठिन होता। जो लोग गलत कार्य करते हैं, गलत कर्म करते हैं, वह अधिक सुखी इसलिए हैं क्योंकि वह पिछले जन्म में अच्छे कर्म करके आए थे और पुनर्जन्म के अच्छे कर्मों के आधार पर वह भाग्य में अच्छा लिखा कर लेकर आए हैं, जिस कारणवश वह गलत कार्य और गलत कर्म करने के बाद भी सुख प्राप्त करने का कार्य कर रहे हैं। लेकिन आप अच्छे कर्म कर रहे हैं, ईश्वर का स्मरण कर रहे हैं, तो आपके ये अच्छे कर्म और ईश्वर का स्मरण व्यर्थ नहीं जाएगा। आपको उसका अच्छा फल इसी जन्म में प्राप्त होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। जो लोग गलत कार्य कर रहे हैं, जिनके बुरे कर्म हैं, वे सुखी हैं, लेकिन वे ध्यान रखें कि आप अपने गलत कर्मों और गलत कार्यों के आधार पर ईश्वर के लिखे हुए को बदलने का कार्य कर रहे हैं और आपको गलत कार्यों का और गलत कर्मों का दंड इसी जन्म में अवश्य मिलेगा। तो जो लोग अच्छे कार्य और अच्छे कर्म कर रहे हैं, ईश्वर का स्मरण कर रहे हैं, वह जो है किसी भी प्रकार का संदेह अपने मन में ना रखें। यह जो भी कष्ट और दुख आपको प्राप्त हो रहे हैं, यह आपके पुनर्जन्म के पापों का दंड है और आपके अच्छे कर्मों के आधार पर यह शीघ्र ही समाप्त हो जाएगा और आपके जो इस जन्म में अच्छे कर्म कर रहे हैं, उनका फल आपको इसी जन्म में अवश्य प्राप्त होगा। आप किसी भी प्रकार से चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस धरती पर सभी मनुष्य अपने कर्मों के आधार पर सुख और दुख भोगने का कार्य करते हैं। जय श्री राम।